हेलो दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं बताने वाली हूँ आप लोगों को सर्दियों के मौसम में शरीर को गर्म रखने के लिए क्या पिएं, कैसे काढ़ा बनाकर के पिएं, उसके बारे में हम आपको बताएंगे। सर्दियों में शरीर को गर्म रखने के लिए लोग कई तरह की चीज़ों का सेवन करते हैं। ऐसे में आप अलग अलग तरह के काढ़े का सेवन करके भी शरीर को गर्म रख सकते हैं। आइए जानें ऐसे ही कुछ काढ़ों के बारे में और उपाय। अजवाइन का काढ़ा। अजवाइन का काढ़ा बहुत ही फायदेमंद होती है सर्दियों के मौसम में। अजवाइन का काढ़ा सर्दियों के मौसम में इम्यूनिटी बढ़ाने के साथ साथ पेट के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। ये आपके शरीर को गर्म रखने और सर्दी ज़ुकाम से बचाने के लिए भी लाभकारी है दोस्तों। तो ये काढ़ा को ज़रूर आप भी पिएं, घर में जितने भी लोग हैं उसको भी पिलाएं सर्दियों के मौसम। ये बहुत फ़ायदेमंद होती है दोस्तों। अदरक और गुड़ का काढ़ा। अदरक और गुड़ का भी काढ़ा बहुत फ़ायदेमंद होती है। सर्दियों के मौसम में अदरक का सेवन बहुत अच्छा माना जाता है। इसके अंदर थर्मोजेनिक गुण होते हैं जो सर्दियों के दौरान शरीर को गर्म रखने में मदद करते हैं। गुड़ के साथ इसका काढ़ा बनाकर पिएं, ज़रूर फ़ायदा करेगा आपको और सर्दी ज़ुकाम भी दूर रहेगा इससे। तो आप अदरक और गुड़ का काढ़ा बना कर के पिएं और सबको पिलाएं। तुलसी का काढ़ा। तुलसी का काढ़ा भी बहुत फ़ायदेमंद होती है सर्दियों में। तुलसी अपने औषधीय गुणों के लिए जानी जाती है। इसके अंदर विटामिन सी, ए, जिंक और आयरन पाया जाता है जो ठंड में शरीर को गर्म रखते हैं और रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। इसका काढ़ा आसानी से बन जाता है। तो दोस्तों, आप इसका काढ़ा ज़रूर बना करके अपने घर में पी सकते हैं और बच्चों को भी पिलाएं। इससे बहुत फ़ायदा होता है, बच्चों को भी सर्दी ज़ुकाम से दूर रखता है। दालचीनी और काली मिर्च का काढ़ा। ये दोनों ही चीज़ें शरीर को गर्म रखने और इम्यूनिटी को बढ़ाने का काम करती है। इनका काढ़ा आपके लिए सर्दियों में बहुत लाभकारी है, बहुत ही फ़ायदेमंद होती है दोस्तों। तो आप दालचीनी और काली मिर्च का काढ़ा ज़रूर बना कर के पिएं, आपको बहुत फ़ायदा करेगा। लौंग का काढ़ा। लौंग का काढ़ा भी सर्दी के मामले में बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। सर्दी ज़ुकाम खांसी सब के लिए लौंग का काढ़ा बना करके पिएं। इस काढ़े को बनाने के लिए आप लौंग, अदरक और तुलसी का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये सभी सामग्री आपके शरीर को गर्म रखने का काम करती है दोस्तों। अगर आप इस काढ़े को बना करके पिएं तो आप ज़रूर सर्दी से बच सकते हैं। हल्दी। कच्ची हल्दी। कच्ची हल्दी भी बहुत फ़ायदेमंद होती है सर्दी में इसका काढ़ा बना करके पीने से। कच्ची हल्दी को पानी में अच्छे से पकाकर काढ़ा तैयार किया जा सकता है। इस काढ़े का सीमित मात्रा में सेवन सर्दियों में शरीर को गर्म रखने में मदद करता है दोस्तों। तो आप इसका भी काढ़ा बना करके पिएं। गिलोय का काढ़ा। गिलोय का काढ़ा भी बहुत फ़ायदेमंद होती है सर्दियों में। गिलोय सेहत के लिए बहुत लाभकारी जड़ी बूटी है। ये जड़ी बूटी में माना जाता है तो हर जगह आपके बाज़ार में मिल जाती है। इसका काढ़ा बनाकर पीने से सर्दियों में आपका शरीर गर्म रहता है और ये आपकी इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है दोस्तों। अगर आप इसका काढ़ा पिएं सर्दी में तो बहुत फ़ायदेमंद होता है ये। सर्दियों में अपने शरीर को गर्म रखने के लिए आप भी ये काढ़े घर पर आसानी से बना सकते हैं। ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर कर दें।
इस तरह की वीडियो पाना चाहते हैं तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें, ताकि जो भी मैं वीडियो डालूं तो आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों अगले वीडियो में फिर मिलते हैं।